बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेरे राज्य में पुणी ह्रास पाइब तापमात्रा शीत सहित बढ़ कुहुड़ी आउपटे जोड़ा बात्यार दोहलीगला एशिया समेत यू देश बात्या डिटुआ और सेन्यार हजार अधिक मूर्त 4 देश प्रभावित तेज जाना डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल में नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज सरीनी बात्या डिटुआर तांडव एपट बंगोपसागर भूमिकंप झटका अनुभूत आज सकाल 7:26 बंगोपसागर भूमिकंप अनुभूत होइछे। भूमिकंपर तीव्रता 4.2 रेकर्ड करा जायछि। जातीय भूकंप विज्ञान केन्द्र NCS अनुजाई आज सकाल 7:26 भूमिकंप होता। बात्या डिटुआर भय लोकों मध्य रही बेले यह भूमिकंप झटका लोकों अधिक भयभीत कर देइछे। तेबे यह भूमिकंप जोगो कौनसी क्षयक्षति कि मृताहतर रिपोर्ट मिलना। सूचनायोग्य आज विलंबित राति हरियाणा रे एक मृदु भूमिकंप अनुभूत होइछे। एपटे जाड़े थरुछि सारा ओडिशा। दारिंगबाड़ी में प्रबल शीत आज पुणी बढ़ला थंडा। राज्य में रातिर तापमात्रा कमिवा सहित थंडा बढ़ी। शनिवार जाए रातिर तापमात्रा प्राय 4 डिग्री पर्यंत खसीपर बोली पाणीपाग विशेषज्ञ आकलन करछन्ते। तेबे आज रातिर जी उदयगिरी दारिंगबाड़ी चिपिलुमा फुलबाणी बौद्ध और सोनपुर भली स्थान में रातिर तापमात्रा खसी। दिनकर जी उदयगिरी पारद प्राय 5 डिग्री कमी। दारिंगबाड़ी प्राय 2.5 डिग्री फुलबाणी 1.5 डिग्री भुवनेश्वर 4 डिग्री कटक 3 डिग्री खसी जाइछि पारद। आगक शीत बढ़िया सहित कुहुड़ी भी बढ़। आगामी 4 दिन में पारद 4 डिग्री कमिज बोली सूचना रही। आगामी 4 दिन में पारद 4 डिग्री कमिज। तेज आसंता 7 तारिख राति भुवनेश्वर समेत उपकूल ओडिशा और केन्द्र ओडिशा रे रातिर तापमात्रा आउ 1 डिग्री कमी पारे। किंतु 8 तारिख राति बहु स्थान में सर्वनिम्न तापमात्रा 1 ରୁ 2 डिग्री बढ़। 9 तारिख पुणी तापमात्रा खसब और शीत जारी रहिबो। 5 और 9 तारिख में घन कुहुड़ी देखा बोली से पूर्वानुमान करते। राज्य में पुणी ह्रास पाइब तापमात्रा शीत सहित बढ़ कुहुड़ी। राज्य में पुणी तापमात्रा ह्रास पाइब। आसंता 3 दिन मध्य राज्यर अनेक स्थान में 2 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत पारद खसब। दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर पार्श्ववर्ती तमिलनाडु और पुडुचेरी उपकूल में सृष्टि होता बात्या दुर्बल हो सुदृश लघुचाप परिणत होइछे। यह दुर्बल होगा पर पुणी थे राज्य को उत्तर उत्तर पश्चिम दिगरू ठंडा शुष्क वायु प्रभाव आरंभ होइछे। या फल राज्यर अनेक स्थान में शीत बढ़िया नहीं आकलन कर पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेन्द्रनाथ पशुपालक कहते सारा राज्य में गतकाल राति सर्वनिम्न तापमात्रा ह्रास पाइछे। आसंता शनिवार राति पर्यंत तापमात्रा ह्रास जारी रहिबो। एही 4 दिन में पारद प्राय 4 डिग्री कमिबार संभावना रही। 7 तारिख अर्थात रविवार राति भुवनेश्वर समेत उपकूल ओडिशा और केन्द्रीय ओडिशा रे आउ 1 डिग्री कमी पारे रातिर तापमात्रा। 8 तारिख राति अनेक स्थान में 1 ରୁ 2 डिग्री बढ़ी पुणी तापरदिन तापमात्रा कमिब और शीत जारी रहिबो। आगक राज्य में पाग मुख्यतः सुखिला और खराटिया रहिबो। तेबे यह समय राज्यर अनेक स्थान में कुहुड़ी बढ़। विशेषकर 5 और 9 तारिख राति घन कुहुड़ी हो पारे बोली प्रोफेसर पशुपालक कहते। सेहिपरि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र 2 दिन पर राज्यर विभिन्न जिला कुहुड़ी सतर्कता जारी करिछे। केन्द्र कहिछे आज राति आसंताकाली सकाळ मध्य सुंदरगढ़ कलाहांडी कंधमाल कोरापुट झारसुगुड़ा बलांगीर और सोनपुर में घन कुहुड़ी आशंका रही। यहाँ दृष्टि रखी पाणीपाग केन्द्र एही जिलागुड़िक घन कुहुड़ी जनित येलो अलर्ट जारी करिछे। गत 24 घंटे राज्यर जी उदयगिरी सबुठारु कम तापमात्रा अर्थात 9.8 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड करा जायछे। आउ सेपटे बेहाल कलानी जोड़ा बात्या पछकु पछ 2टी शक्तिशाली बात्या प्रभावित है 4 देश। बात्या सेन्यार और डिटुआर प्रभाव पड़ी एशिया महादेश उपर। एशिया महादेशर इंडोनेशिया थाईलैंड श्रीलंका सहित भारत प्रभावित होइछि बात्यारे। बात्या सेन्यार और डिटुआ भारत महासागर अंचल में व्यापक क्षयक्षति घटाई जो 1000 ରୁ अधिक लोक प्राण हराइथिबा बेले 10,000 ରୁ अधिक लोकों हेबाकु पड़ी विस्थापित। प्रथम इंडोनेशिया तापर थाईलैंड पर श्रीलंका बात्या ध्वंस लीला रचिछे। एवं दक्षिण भारत को वर्षा भिजाउछे।